और उनका पूर्ण पाचन छोटी आंत द्वारा भी पूर्ण हो जाता है। पाचन के बाद भोजन में आंत के विचरण से गुजर जाते हैं। हमारे शरीर में जीवन क्रिया भी करते हैं। इसके बाद रुधिर में भोजन पहुंच जाता है और गिरे भोजन को रुधिर द्वारा मुंह तक पहुंचा दिया जाता है। और इसके बाद कुछ भोजन का हमारे शरीर का पाचन नहीं कर पाते हैं, तो छोटी हमारे शरीर में अवशोषित नहीं गया होना है, तो अर्धटॉक्स वस्तुओं